Islamabad, Hyderabad, Rahim Yar Khan, Multan, Abbottabad, Gujarat, Jhelum, across Pakistan. This is FM 100. FM 100. 100. 100. 100. 100. हेलो हेलो, वो आपकी गाड़ी का एड देखा था। जी जी, आ जाऊँ अभी क्या? ठीक है, मैं आपको लोकेशन भेज देता हूँ, आप मुझे पहुँच के कॉल कर लीजिएगा। हाँ ओके। ओ हाँ भाई, कितने की है? पहले आप गाड़ी तो देख लें। हाँ तो कितनी चली हुई है? यही कोई 40,000 किलोमीटर। और गाड़ियाँ भी है घर पे या यही? हाँ यार, वहीं पे हूँ, रुक तुझे पिक्चर सेंड करता हूँ। चले दोस्त के साथ चक्कर लगाता हूँ, अकेले रहते हो? जी भरोसा करोगे क्या? कार फर्स्ट को गाड़ी बेचो बगैर किसी परेशानी, इंस्टेंट ऑफर, सिक्योर पेमेंट और भी बहुत कुछ है जानी। मैं हर दिन खूबसूरत दिखना चाहती हूँ, पर कैसे? धूल मिट्टी और धूप से हिफाजत के लिए अब हर रोज एक नया सलूशन ढूंढने की जरूरत नहीं। हर रोज ब्यूटीफुल जूनी ब्यूटी क्रीम। बी बोल्ड, बी ब्रेव, Be yourself. Be beautiful. Zuni se ab hai mumkin. Dolans aur aap hamesha ka saath. Dolans laya super saver discount offer. Ab hasil karein Dolans ke tamam refrigerators par 15% tak ka discount. Kyunki Dolans reliable hai. Ye offer mehdood muddat ke liye hai. Aam khasi ka syrup diya to ye sust ho jayegi. खांसी से फौरी रिलीफ के लिए डॉक्टर कॉफ हर्बल सिरप, जो इन्हें बिल्कुल डल नहीं करेगा। डॉक्टर कॉफ हर्बल सिरप नेचुरल हर्ब से फार्मास्यूटिकल स्टैंडर्ड्स पर तैयार किया जाता है, जो शुगर फ्री और हनी में भी दस्तियाब है। डॉक्टर कॉफ नेचुरल प्रोडक्ट्स विद नो साइड इफेक्ट्स फ्रॉम हाइमोंड। गुज़िश्ता 50 सालों से हमारी क्वालिटी का सफर बुलंदी की जानिब गामजन है, ताकि बढ़ती रहे लाइफ की गाड़ी और गाड़ी की लाइफ। AGS बात है क्वालिटी की। हेलो हेलो, वो आपकी गाड़ी का एड देखा था। जी जी, आ जाऊँ अभी क्या? ठीक है, मैं आपको लोकेशन भेज देता हूँ, आप मुझे पहुँच के कॉल कर लीजिएगा। हाँ ओके। ओ हाँ भाई, कितने की है? पहले आप गाड़ी तो देख लें। हाँ तो कितनी चली हुई है? यही कोई 40,000 किलोमीटर। और गाड़ियाँ भी है घर पे या यही? हाँ यार, वहीं पे हूँ, रुक तुझे पिक्चर सेंड करता हूँ। चले दोस्त के साथ चक्कर लगाता हूँ, अकेले रहते हो? जी भरोसा करोगे क्या? कार फर्स्ट को गाड़ी बेचो बगैर। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, हैदराबाद, रहीम यार खान, मुल्तान, एबटाबाद, गुजरात, जेहलम, अक्रॉस पाकिस्तान।
السلام علیکم پاکستان اینڈ السلام علیکم ایوری ون. تمام سننے اور دیکھنے والوں کو پروگرام کوکنگ اسپیشل میں کہتے ہیں خوش آمدید. جناب میں ربیہ راجپوت اور آپ تمام سننے والوں کی بھی خیریت چاہتے ہیں ہم, اور امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے. پروگرام کوکنگ اسپیشل میں ربیہ راجپوت آپ کے ساتھ دوپہر ایک بجے تک موجود رہوں گی, اور ہمارے ساتھ موجود رہیں گی کوکنگ ایکسپرٹ آفتاب بھی ساتھ ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام اور السلام علیکم تمام سننے والوں کو, کیسے آپ؟ وعلیکم السلام, بالکل ٹھیک ہے. ہم جو یہاں پر موجود ہیں جو جواب دے سکتے ہیں وہ دے دیں, اور سب لوگ سامعین جہاں جہاں بیٹھے ہوئے ہیں وہاں وہاں گردن ہلا دیں, سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں تو ہاں اچھا حال ادا بہترین حال ہے. اور مجھ سے زیادہ کوئی بہادر لڑکی ہو سکتی ہے اس ٹھنڈ میں بھی لان کی شرٹ پہن کر آئی ہے. اچھا میں اب کچھ نہیں کہوں گی اس لیے کہ میں نے جو پہنا ولن پہنا ہے جب باہر نکلی تو مجھے اصل میں کیا تھا کہ گھر میں گیسٹ آئے ہوئے تھے, رات سے رکے ہوئے تھے, تو مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا جو سامنے ملا میں پہن کے آ گئی. تو میں اب وہاں جا کے تو ویسے بھی چینج کرتے ہی ہیں جب شو کے لیے, تو میں نے کہا جو بھی ہے چلے بھی. سب سے وہ چڑ چڑتی ہے پریس کرنے میں, پریس کون کرے, یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے. تو آئرن پہلے سے کر کے تو رکھتی ہیں آپ؟ نہیں میں نہیں کر کے رکھتی, نہیں کر کے رکھتی. اچھا اتنے ویسے ہی کام ہوتے ہیں, ٹائم ہی نہیں ملتا پھر جس ٹائم پہ جانا ہوتا ہے. ایکچولی کیا ہوتا ہے کہ مجھے جو شو میں پہننے کے لیے ہوتے ہیں وہ تو مجھے سب کچھ تیار کیے ہوئے ملتے ہیں, تو نہ مجھے پریس کرنا پڑتا ہے نہ کچھ ہے. تو گھر میں یا پھر یہاں آنے کے لیے تو کوئی اتنا زیادہ ضروری بھی نہیں ہوتا, تو پھر جو بھی ہوتا ہے میں پہن لیتی. اب تو ضروری ہے, ہمارے سامعین کے ساتھ ساتھ اب ناظرین بھی ہیں, اس لیے تو تھوڑا سا اب ہوتی ہے تھوڑی سی فکر. ہاں ٹھیک ہے جناب, پروگرام آپ سن رہے ہیں کوکنگ اسپیشل, میں ربیہ راجپوت, میرے ساتھ کوکنگ ایکسپرٹ ردا آفتاب. آپ لوگوں کے میسیجز ہمارے ساتھ ساتھ. سب سے پہلے پروگرام میں پارٹیسپیٹ کرنے کا طریقہ کار میں آپ لوگوں کو بتا دیتی ہوں. اپنے سیل فون کے رائٹ میسج آپشن میں جائیے, لکھیں کے ایچ آئی اسپیس, دیں اپنا میسج ٹائپ کریں اور 3636 پر سینڈ کر دیں, نام لکھنا مت بھولیے گا. اس کے علاوہ آپ ہمیں یوٹیوب پر لائیو دیکھ رہے ہیں, youtube.com پر جائیے, FM 100 پاکستان سرچ بار میں جا کے لکھیں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ساتھ ساتھ ہمیں یوٹیوب پر لائیو دیکھیں. اور اس کے علاوہ میں بھی دیکھ رہی ہوں اپنے آپ کو, پتہ چل رہا ہے کہ میں اچھا ہی سے ٹھیک ہے. فیس بک پر بھی آپ ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں, facebook.com/FM247365 ہمارے فیس بک پیج کا لنک ہے, جہاں پر اسٹیٹس بھی اپڈیٹ ہوا ہے, جہاں پر آپ ہمیں لائیو بھی دیکھ رہے ہیں. اگر آپ کامنٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کامنٹ لائیو سیشن پہ بھی کر سکتے ہیں, اسٹیٹس پہ بھی کر سکتے ہیں, اور آپ ہمیں کال بھی کر سکتے ہیں. اور اس کے لیے آپ کو جو نمبر ڈائل کرنا ہے دیٹ از 111111100 از دا نمبر. بہت سمپل طریقے کار ہے, اور ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے میسیجز بھی شامل کریں گے. سب سے پہلے ردا آپ ہمیں بتا دیں کوئی سوپ, کیونکہ مجھے پتا ہے پروگرام جیسے شروع ہوگا آتے ہی آپ لوگوں کے جو سوپ کی ریسیپیز ہیں وہ بہت ساری آ جائیں گی. یہ والا بتا دیں وہ بتا دیں, تو ہم سب سے پہلے سوپ سے ہی آغاز کر لیتے ہیں, اس کے بعد جو مجھے فیس بک پر کامنٹس آئے ہیں ربی بلال کا بھی حلوہ پوچھ رہے ہیں کوئی, وہ بھی میں شامل کرتی ہوں. بٹ یہ بھی بات کر لوں کہ ابھی موسم کی وجہ سے لوگوں کے گلے بڑے خراب ہیں, اور بخار بھی کئی ساری ٹائپس کے ہو رہے ہیں, ٹائیفائڈ ہے تو ابھی ڈینگی ہے, تو ایک جنرل بخار ہے جو کہ 2-3 دن میں ہو کے ختم ہو جاتا ہے جسم توڑ, پھر لوگوں کو کھانسی ہے, گلا خراب ہے, تو اس کے لیے بھی ہم مشروبات آپ کو بتائیں گے کہ آپ کون سی ایسی ڈرنک لیں یا کون سا ایسا کہوا لیں جس سے آپ کا جو گلا ہے ٹھیک ہو جائے. ابھی ریسنٹ مجھے چونکہ بہت شدید کھانسی ہے, اور یہ دن بھر تو خیر رہتی ہے لیکن رات میں زیادہ ہو جاتی ہے, لیکن وہ شروع شروع میں رات میں زیادہ تھی, اب دن بھر بھی اتنی ہی زیادہ ہے جتنی رات میں تھی ردا. تو مجھے بتایا گیا کہ آپ جو گڑ ہے, گڑ کو آپ کدوکش کر لیں, تو چونکہ ہلکا سا نم نم سا ہوتا ہے, اس میں آپ ملا لیں جناب ہلدی کی ایک چٹکی, اور اس کی چھوٹی چھوٹی جیسے کہ کالی مرچ ہوتی ہے نا گول والی, اتنی بالز بنا لیں اس کی, اور بالز بنا کے کافی سارے فریزر کر لیں. جب بھی آپ کو گلے میں کوئی بھی اسکریچ آئے, آپ کو لگے کہ کرنے کی ضرورت ہے, گلا خراب ہو رہا ہے, آپ اس کو کھا سکتے ہیں, اور وہ آپ کو اتنے مزے کے لگے کہ آپ ویسے بھی اس کو کھا سکتے ہیں, تو یہ آپ کا گلا ہمیشہ ٹھیک رکھے گی. تھوڑا سا میں اس میں اور اضافہ کر دوں؟ بالکل کیجیے, مجھے ایسے بتائی گئی تھی, میں نے منو ان ایسے بتا دیا. بالکل, یہ بالکل انہوں نے صحیح کہا, بہت زبردست ہے. آپ نے جیسے انہوں نے کہا کہ گڑ لے لیں, گڑ کو آپ نے چولہے پہ رکھنا ہے میلٹ کرنے کے لیے, تھوڑا سا آپ اس کے اندر ڈال دیجیے گا, ایک مطلب ہاف ٹی اسپون کے جتنا آئل یا بٹر بھی ڈال سکتے ہیں, ٹھیک ہے. ذرا خشک کھانسی چل رہی ہوتی ہے نا آج کل, تو اس کے اندر جب دیکھیے گا کہ وہ گڑ میلٹ ہو گیا, اب آپ نے کیا کرنا ہے, باریک چاپ کی بھی تھوڑی سی ادرک ڈال دیجیے گا, یا پھر آپ تھوڑی سی سونڈ ڈال دیجیے گا, ٹھیک ہے, ادرک یا سونڈ ڈال دیجیے گا, تھوڑی سی جو اجوائن ہے اس کو ہلکا سا بھون کے آپ وہ تھوڑا سا کرش کر کے اس میں ڈال دیجیے گا,
और उसके बाद आपने क्या करना है, उसको जब निकालेंगे तो हल्का नीम गर्म होगा तो छोटे छोटे से बॉल्स बना लेगा। काली मिर्च के तो खैर बहुत छोटे हो जाएंगे, बनेंगे भी नहीं, उससे जरा से बड़े आपने बॉल्स बना लीजिएगा। बॉल्स बनाने के बाद फिर आपने क्या करना है, एक बॉल के अंदर थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डाल दीजिएगा। कॉर्नफ्लोर डाल के उसको इस तरह से आप शेक करेंगे तो कॉर्नफ्लोर से कोट हो जाएगा। अगर आप बगैर फ्रिज के भी रखेंगे वो खराब नहीं होगी, अगर आप फ्रिज में भी रखोगे तो खराब नहीं होगी, रेगुलेटर से जुड़ेगी भी नहीं। तो ये सोन या अदरक, इससे ही होगा, अजवाइन से आपका जो गला खांसी है उसका भी बहुत ज्यादा आपको फर्क पड़ जाएगा। तो उसके साथ ये होगा कि आपको गले में जो खराश आती है वो भी खत्म हो जाएगी। और वो क्या, अदरक का पानी, अदरक चॉप करके बारीक डाल दें, बिल्कुल स्वीट्स की तरह। ये अलग है अदरक का पानी, जो अदरक का पानी नहीं, मैं कह रही हूँ आपने गुड़ को मेल्ट किया, उसमें बारीक चॉप की हुई अदरक आपने डाल दी, साथ में आपने थोड़ी सी अजवाइन को आपने जरा सा वो भून के बीच में डाल दिया। अगर अदरक नहीं डाले तो सोंठ भी आप डाल सकते हैं, ठीक है। ये डाल के अगर काली मिर्च डालना चाहे तो एक चुटकी जितनी काली मिर्च डाल दीजिएगा। जब वो बिल्कुल सारा मेल्ट हो जाएगा, अब इसको चूल्हे से उतार के हल्का सा ठंडा होगा तो हल्का सा हाथ पे ऑयल लगा के छोटे छोटे से बॉल्स बना लीजिएगा। बॉल्स बनाने के बाद फिर इसके ऊपर कॉर्नफ्लोर छिड़किएगा। कॉर्नफ्लोर से क्या होगा, ये चिपकेंगी नहीं एक दूसरे से, जुड़ेंगी नहीं, बिल्कुल बॉल्स की तरह हो जाएंगे, जिस तरह से हम कैंडी वगैरह खाते हैं। बस आपने एक उसमें डाल देना, एयर टाइट बॉक्स में डाल के फ्रिज में रख लें या फ्रिज के बाहर भी रखेंगे तो ये होगा कि फिर ये वो आपको जब भी खांसी का हो या ना, फिर भी आप एक स्वीट समझ के आप उसको खा लें। बिल्कुल ठीक है। मैं जो अदरक का पानी कह रही थी ना रिदा, जी जी, वो मुझे किसी और ने बताया कि गला खराब हो रहा है, अभी तक बेहतरी आ जाती है अगर मैं अमल करती तो। लेकिन अदरक से पता क्या होगा, वो क्रंची की तरह स्वीट नहीं बनेगी। अच्छा, पानी डालने से ना वो फिर कैरमल की तरह बन जाएगा। तो अगर अदरक के चंक्स होंगे छोटे छोटे से चॉप किए तो फिर कैरमल नहीं बनेगा वो, मतलब वो पतला लिक्विड में नहीं आएगा, वो बिल्कुल जिस तरह से हम कोई स्वीट नहीं खाते क्रंची होगी, सेम वही उसी तरह की स्वीट होगी। ठीक है, शहद भी आप डाल सकते हैं, अगर आप शहद डालना चाहें तो एक टेबल स्पून उसमें शहद भी आप शामिल कर लीजिएगा। तो ये उनको भी बड़े दे सकते हैं, जैसे घर में बड़े बूढ़े होते हैं ना तो उनको भी खांसी का होता है, गला खराब होता है, उनके लिए भी बड़ी बेहतरीन है। बिल्कुल ठीक है जनाब, आप लोगों के कॉमेंट शामिल कर लें, सूप थोड़ी देर बात कर लेंगे शामिल। अस्सलाम वालेकुम, आपी वालेकुम अस्सलाम, मैं सुमैया, मुझे मलाई बोटी सी कबाब की तरकीब बता दीजिए। बिल्कुल बता देते हैं। इसके अलावा फेसबुक पर हमें कॉमेंट जो आए हैं, मुराद मजारी का मैसेज है, उनका नाइस प्रोग्राम, थैंक यू वेरी मच। इसके अलावा काशिफ खान कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, और आपको भी और शेफ रिदा को भी इनकी जानिब से भी वालेकुम सलाम, गुड आफ्टरनून, जुमा मुबारक आपको, आपको भी बहुत मुबारक हो, शो एकदम लश हो रहा है, थैंक यू वेरी मच। अकबर खान कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम, जुमा मुबारक रिदा आप ही एंड रिया, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, हम दोनों बिल्कुल ठीक हैं। और रबिया बिलाल ने कहा है कि मैदे का हलवा कैसे बनता है, उसका तरीकेकार बता दें। बिल्कुल बता देते हैं। ब्रेक कब आएगा, ब्रेक कब आएगा, मुझे खांसी आने वाली है। चलिए मैं बता दीजिए जब तक आप खांसे। नहीं मैं नहीं खा सकती, ऑन एयर नहीं खा सकती मैं, अगर यहाँ से रेडियो में बंद कर दूंगी तो लाइव तो देख रहे ना। चले सही है, अच्छा चलिए मैं बता दूं फिर वैसे क्या। हाँ हाँ, अभी हम जो बता रहे हैं वो आपको बता रहे हैं, ये मलाई बोटी, मलाई बोटी हलवा क्या बता सकते हैं आप? चलिए दोनों में से जो भी हम, चलिए हम टाइम वेस्ट नहीं करते, जल्दी से आप पहले हलवे का नोट करिए फिर बाद में मलाई बोटी लेंगे। आपने क्या करना है, आप दो कप ले लीजिएगा मैदा, ठीक है। दो कप मैदे में एक कप के जितना आपने घी लेना है और एक कप के जितनी आपने चीनी ले लेनी है, ठीक है। आधी चाय का चम्मच इलायची पाउडर ले लीजिएगा और तकरीबन इसके अंदर एक कप के जितना जो एक बड़ा मग होता है उतना आपने दूध लेना है। सिंपल है, आपने क्या करना है, मैदे को पहले आपने घी के अंदर अच्छी तरह से भूनना है। जब आपको लगे इसमें खुशबू आने लगी तो अब आपने क्या करना है, इसमें चीनी शामिल कर देनी है, चीनी के साथ इलायची पाउडर और साथ में आपने दूध शामिल कर देना है, जिस तरह से नॉर्मल हलवा बनता है। दूध शामिल करने के बाद अब इसको हल्की आग पे पकने दीजिएगा। जब देखिएगा बिल्कुल ड्राई हो गया, घी ऊपर आ गया, बारीक कटे हुए बादाम पिस्ते इसमें डाल दीजिएगा और जब डिश में निकालेंगे तो चांदी की परत लगा दीजिएगा, तो इस तरह से मैदे का हलवा जो है तैयार हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है, मैदे का हलवा तैयार हो चुका है। हम एक ब्रेक शामिल कर लेते हैं, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो फिर हम बाकी आपको जो रेसिपीज आपने पूछी उनका जवाब बताएंगे। वापस आने के बाद आई प्रॉमिस आप लोगों की कॉल्स भी शामिल करेंगे। स्टे ट्यून्ड टू एफएम 100 पाकिस्तान। On the way for commercial break. Stay tuned. आम खांसी का सिरप दिया तो ये सुस्त हो जाएंगे। खांसी से फौरी रिलीफ के लिए डॉक्टर कॉफ हर्बल सिरप, जो इन्हें बिल्कुल डल नहीं करेगा। डॉक्टर कॉफ हर्बल सिरप नेचुरल हर्ब से फार्मास्यूटिकल स्टैंडर्ड्स पर तैयार किया जाता है, जो शुगर फ्री और हनी में भी दस्तियाब है। डॉक्टर कॉफ नेचुरल प्रोडक्ट्स विद नो साइड इफेक्ट्स फ्रॉम हाइमोंड। द हार्टबीट ऑफ पाकिस्तान, दिस इज एफएम 100। Broadcasting,
FM 100. जी हाँ जनाब, दिस इज FM 100। मैं हूँ रबिया राजपूत और मेरे साथ मौजूद है कुकिंग एक्सपर्ट रिदा आफ्ताब, क्योंकि प्रोग्राम आप सुन रहे हैं और देख रहे हैं कुकिंग स्पेशल, जो कि आप सुनते हैं एवरी फ्राइडे एंड सैटरडे 12 बजे से लेकर 1 बजे तक दोपहर। और आप लोगों के मैसेजेस और कमेंट्स भी हम शामिल करेंगे। फेसबुक लाइव सेशन पे भी आप लोगों के काफी सारे कमेंट्स हैं। यूट्यूब पर सबसे पहले हमें उरुबा ने मैसेज किया है, और नंदोज, उरुबा नंदोज कह रही है, इनका नाम है, शाउट आउट टू माई नेम, और आपने कहा है हम आपको देख रहे हैं, सुन भी रहे हैं, शाउट आउट दे दीजिए। उरुबा आप सुन रही हैं हमें, बहुत शुक्रिया। इसके अलावा हमें मैसेज आया है, अच्छा हम ब्रेक पे जाने से पहले जो हमने मैसेज शामिल किए थे उनको शामिल कर लेते हैं, लेकिन तरीकेकार बता दूं साथ साथ जिन लोगों ने अभी हमें ज्वाइन किया है। 111111100 पर आप हमें कॉल करेंगे, और अगर मैसेज करना चाह रहे हैं तो अपने सेलफोन के राइट मैसेज ऑप्शन में जाएं, लिखें KHI स्पेस दें, मैसेज टाइप करें और 3600 पर उसको भेज दें, आपका मैसेज हमारे पास आ जाएगा। अब हम आपको मलाई बूटी का तरीकेकार बता देते हैं। चलिए जी, बिल्कुल नोट कर लीजिएगा मलाई बूटी के लिए। इसके लिए क्या है कि आपने लेना है आधा किलो के जितना, या फिर 1 किलो आप ले लीजिएगा चिकन, ठीक है। चिकन के आपने क्यूब्स कर लेने हैं। क्यूब्स करने के बाद अब आप क्या कीजिएगा, एक बॉल के अंदर आपने आधा कप दही, आधा कप क्रीम डाल दीजिएगा, ठीक है। 1 किलो के अंदर आधा कप दही, आधा कप क्रीम डालेगा, और 4 खाने के चम्मच हरी मिर्चों का पेस्ट। इसके बाद आपने 1 खाने का चम्मच आपने काली मिर्च मोटी कुटी हुई, 1 चाय का चम्मच आपने पिसा गरम मसाला, 1 खाने का चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, 1 चाय का चम्मच आपने नमक, ठीक है, 3 से 4 खाने के चम्मच आपने नींबू का रस। ये तमाम चीजें लगाकर आप इसको रख दीजिएगा 1 घंटा 1.5 घंटा जितने देर। उसके बाद आपने ऑयल गरम करना है आधा कप के जितना, और ये आपने इसमें डालकर ढक दीजिएगा, ठीक है, ढक दीजिएगा। जब देखिएगा पानी खुश हो गया, तेज आप पे आपने इसकी बनाई करनी है, आखिर में कोयले का स्मोक दे दीजिएगा, तो इस तरह से मलाई बूटी जो है तैयार हो जाएगी। बिल्कुल ठीक है, मलाई बूटी तैयार होगी। सीख कबाब भी बताएंगे, लेकिन बाकी मैसेजेस भी शामिल कर लेते हैं। सुमैया थोड़ा सा होल्ड कीजिएगा। रुबीना का मैसेज है, उन्होंने कहा कि आप इस्लाम अलैकुम, आप मुझे सब्जी की बिरयानी और कश्मीरी चाय की रेसिपी बता दीजिए। सबसे पहले सब्जी की बिरयानी बताते हैं, बहुत मजे की नोट कर लीजिएगा। सब्जी की बिरयानी के लिए क्या करना है, सबसे पहले तो आपने जो सब्जियां डाली है, वैसे इसमें गाजर, आलू, मटर और फूल वाली गोभी डलती है, ठीक है। आलू, मटर, फूल वाली गोभी, बैंगन वगैरह ना डालिएगा। आलू, मटर, फूल वाली गोभी और गाजर और शिमला मिर्च, इनको सबको जैसे 1 से 1.5 किलो की जितनी आपने सब्जियां ले लेनी है। ये 1 किलो राइस के लिए बता रही हूँ, कम से कम 1.5 किलो की जितनी आपने सब्जियां ले लेनी है, उनको आपने टुकड़ों में काट लेना है। और इसके अंदर आपने 1 कप कितना दही ले लीजिएगा, और साथ में 2 अदद टमाटर ले लीजिएगा, 2 से 3 नींबू ले लीजिएगा, 1 गड्डी हरा धनिया, 1 गड्डी पुदीना, और तकरीबन 6 अदद आपने हरी मिर्चें ले ली है, और 6 अदद ही आपने कड़ी पत्ते ले लिए। ऑयल गरम कीजिएगा, ऑयल गरम हुआ तो उस पर 2 प्याज को ब्राउन कीजिएगा। प्याज ब्राउन होगी उसके अंदर आपने अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, इसमें टमाटर डाल दीजिएगा। टमाटर के बाद 1 खाने का चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चाय का चम्मच हल्दी, 1.5 चाय का चम्मच नमक। इसके बाद आपने मिक्स साबुत गरम मसाला सारा 1 खाने का चम्मच, 100 ग्राम के जितने आपने आलू बुखारे डाल देने हैं। ये डालकर इसको थोड़ा सा आपने मसाले को भूनना है। उसके बाद आपने क्या करना है, इसमें सब्जियां शामिल कर दीजिएगा। सब्जियां डाल के अब आपने अच्छी तरह से इसको एक तरह से भून लीजिएगा। भूनने के बाद फिर आपने क्या करना है, दही ले लीजिएगा। सारे मसाले डालने के बाद, आलू बुखारे डालने के बाद, फिर दही ले लीजिएगा। दही के अंदर आपने धनिया, पुदीना, हरी मिर्चें, ये आपने कटिंग कर लेनी है, जी स्लाइस में कटिंग कर लीजिएगा। इसके अंदर थोड़ा सा जर्दे का रंग भी डाल दीजिएगा। अब जो सब्जियां, सब्जियों के ऊपर ये पूरा फैलाएगा। ऊपर उबले हुए आपने 1 किलो के जितने राइस, या सैला या बासमती जो भी राइस ले लीजिएगा, वो आपने इसके ऊपर फैला देने हैं। आखिर में चंद कतरे आपने बिरयानी एसेंस के डालने हैं। थोड़ा सा ऊपर से आपने ऑयल डाल दीजिएगा, और आधे घंटे के लिए दम रख दीजिएगा। उसके बाद मिक्स कीजिएगा, जबरदस्त किस्म की वेजिटेबल बिरयानी जो तैयार हो जाएगी। बिल्कुल ठीक है जनाब, सब्जी वाली बिरयानी तैयार हो गई है, कश्मीरी चाय भी आपको बताएंगे, लेकिन पहले हम सुमैया को बता देते हैं सीख कबाब का तरीकेकार। चलिए बिल्कुल नोट कर लीजिएगा। सुमैया आपने क्या करना है, आप ले लीजिएगा 1/2 किलो कीमा बीफ का, ठीक है। उसके अंदर आपने थोड़ी सी चर्बी ले लीजिएगा, तकरीबन 100 ग्राम के जितनी चर्बी। अगर चर्बी आपको नहीं मिलती तो आप बेशक इसमें 2 खाने के चम्मच घी भी डाल सकते हैं। उससे बस शामिल जो सी कबाब है वो ड्राई नहीं होंगे, वो श्रिंक नहीं होंगे, वो बड़े अच्छे मजेदार भी बनते हैं, ठीक है। आपने चॉपर के अंदर कीमा डालना है, कीमे के अंदर अगर आपको चर्बी मिल रही है चर्बी डाल दीजिएगा, साथ में आपने 2 से 3 हरी मिर्चें डाल दीजिएगा, 1 अदद इसमें आपने प्याज डाल देनी है, और इसको बारीक आपने पीस लेना है। पीस के अब आपने निकाल लेना। निकालने के बाद अब आपने क्या करना है, इसमें लाल मिर्च पाउडर 2 चाय के चम्मच डालिएगा, पिसा गरम मसाला 1 चाय का चम्मच डालिएगा, नमक आधी चाय का चम्मच डाल दीजिएगा, अदरक लहसुन 1 खाने का चम्मच डाल दीजिएगा,
और जायफल और जावित्री दोनों आधी आधी चाय का चम्मच डाल दीजिएगा। ठीक है, सारी चीज़ें डालने के बाद इसको अच्छी तरह से आपने मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद फिर आपने एक अदद इसमें अंडा शामिल कर देना है। अब आप सीखे लीजिएगा, सीखों पे आपने मोटी सीख पे इसको लगाना है। लगाकर अब आप आराम से उतार दीजिएगा। ज़ाहिर अभी बारबेक्यू का तो सिस्टम नहीं होगा, सीखों पे से उतार के आराम से आपने उतार देना। उसके बाद आपने फ्राई पैन में ऑयल गर्म कीजिएगा और उसको फ्राई कर लीजिएगा। तो सीख कबाब जो है तैयार हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है ना, से नमी का मैसेज है उनका। रिदा मैम वेलकम, कैसी हैं आप और कैसा है लाहौर का मौसम? बहुत ज्यादा फॉग हो रही थी क्या रिदा? कुछ भी नहीं था, सेम वैसे ही था। अब तो इतने बड़े डर के और वेलवेट के सारे लेके गए थे कि तो कुछ भी नहीं था, था। कल सेम ऐसा ही था। कल वो था, कल जुमेरात थी ना, तो वो कल कल की खबर है कि कल एक दफा फिर फोग आ गई लाहौर में है ना। लेकिन हमारे लेकिन आप तो वीकेंड पे थी। ठीक है, आपने कहा कि क्या कह रहे हैं, एक रेसिपी गले के लिए मैं भी बता दूं, कावा या चाय में गुड़ डाल के पी लें, गले की खिचखिच खत्म हो जाएगी। ये रबिया आपके लिए, बहुत शुक्रिया। थैंक यू। अदरक भी डालें, थोड़ा सा अदरक डालें, दालचीनी डालें, हाँ तो ये फायदेमंद है। मेरी चाय तो मैं जो बनाती हूँ वो दालचीनी के बगैर मुकम्मल नहीं होती। और अच्छा, अक्सर लोग नहीं पहचान पाते, वो कहते हैं कि इसमें एक डिफरेंट टेस्ट रह गई थी, वो मेरे हाथ का रुबीना। बड़ा मजेदार टेस्ट आता है, बहुत अच्छा। लेकिन कहते हैं कि वो गर्म होती है तो ज्यादा नहीं, लेकिन मैं टेस्ट के लिए बहुत हल्के से एक चुटकी बस डाल देती हूँ। रुबीना के लिए बहुत अच्छी है, दालचीनी स्किन के लिए बहुत जबरदस्त है। हाँ। लेकिन आप पियेंगे तो किसी ड्रिंक में ही ना? नहीं, सारे आप चाय बना लें, कोल्ड ड्रिंक में भी डाल लेकिन सकते हैं। शदीद गर्म मौसम में अमूमन लोग कहते हैं कि नहीं हम इस्तेमाल करते क्योंकि वो तासीर गर्म होती है। सही बात है। तो रुबीना का मैसेज हमने शामिल कर लिया था, सब्जी वाली बिरयानी हमने आपको बता दी, कश्मीरी चाय आपको बता देते हैं। चले जी, कश्मीरी चाय। कश्मीरी चाय का, कश्मीरी चाय का कलर पिंक होता है। पिंक देखे क्या होता है, कभी मैंने कॉफी टाइप का कलर भी देखा है, कभी मैंने पिंक भी देखा है। असल में क्या होता है, जब आप बाजार से पी रहे होते हैं ना, बाजार वाले उसमें आर्टिफिशियल कलर जरूर डालते हैं पिंक करने के लिए। अगर आप थोड़ी सी मेहनत करें, मेहनत से उसको बनाएं, टाइम इसमें बहुत लगता है, इसमें चाय बनाने में बड़ा टाइम लगता है, तो उसका कैमा निकालना पड़ता है, तो उससे ये होता है कि उसका जो कलर है वो पिंक आ जाता है। अच्छा, उसका तरीकेकार ये होता है, पिंक असल में क्या उसमें रेड कलर आता है, तो जब हम चाय में डालते हैं तो लाइट पिंक कलर वो आ जाता है। ठीक है, तो उसका तरीका ये होता है कि वो जो चाय की पत्ती होती है उसकी भी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, पुरानी होनी चाहिए, और वो ज्यादा या कराची में जो आप टी बैग वगैरह ले रहे हैं वो नहीं होती है, उसकी सही जो पत्ती होती है वो होती है। अलग से आपको शायद कराची में एम्प्रेस मार्केट है अंदर, वहाँ पे मिल जाती है, लेकिन वो कहेगा कि हमें ग्रीन टी नहीं, अंदर है, अंदर मार्केट है, मैं गई अभी रिसेंटली में गई, तो अंदर वाली मार्केट है अभी। अच्छा, आपने क्या करना है, आप लीजिएगा 2 टेबलस्पून भर के ये सब चाय के, ठीक है, उसके अंदर आपने 6 ग्लास पानी डालने और उसको डाल के आपने चढ़ा देना, हल्की आग पे पकते जाएगी। जब आपने क्या करना है, जब आपको लगे 2 ग्लास रह गए तो आपने क्या करना है, उसके अंदर मजीद 1 ग्लास पानी डालेगा और वो जो छोटा वाला मग होता है उसे अच्छी तरह से उसको फेंटिएगा। हाइट से जब उसको फेंटते तो तभी वो कलर निकालती है। अच्छा, उसको हाइट से आपने फेंटना है, थोड़ी मेहनत उसमें होती है। फिर उसके बाद फिर जब देखिएगा ड्राई हो गया, तकरीबन 1 ग्लास के जितना रह गया वो पानी, तो अब एक चुटकी के जितना आपने इसमें खाने का सोडा डालना है, बेकिंग पाउडर नहीं, खाने का एक बिल्कुल चुटकी। जैसे आप एक चुटकी डालेंगे तो एकदम से वो रंग सारा छोड़ देती है। अब केवा आपका तैयार हो गया, उसको छान लीजिएगा। दूसरी साइड पे आपने रखनी है तकरीबन 1 लीटर के जितना दूध, दूध के अंदर 2-3 इलायचियां डाल दीजिएगा, तो केवा उसके अंदर डाल दीजिएगा। ठीक है, इलायचियां डाल के दूध के अंदर आपने केवा डाल देना, उसकी बलाई भी बड़ी अच्छी आ जाती है, तो हल्की आपको, लेकिन फ्रेश मिल्क लीजिएगा। और जब आप सर्व करने लगे तो थोड़े से बारीक कटे हुए बादाम पिस्ते चॉप कर लीजिएगा, हसबी जरूरत आपने चीनी शामिल कर ली है, तो इस तरह से कश्मीरी चाय जो है तैयार हो जाएगी। बिल्कुल ठीक है। अब जो हमारा फेसबुक लाइव सेशन है उस पर आने वाले कमेंट शामिल कर लेते हैं। वफा अनवर का मैसेज है, उन्होंने कहा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सैयद जफर कह रहे हैं नाइस प्रोग्राम, थैंक यू वेरी मच। जियाउल्लाह खान का मैसेज है, उन्होंने कहा वेलकम टू द शो, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। विकास साई का मैसेज है, गुड आफ्टरनून पाकिस्तान एंड अफसरनाज, गुड आफ्टरनून टू यू टू, इन दोनों की जानिब से। फरहान अल्लाह कह रहे हैं सलाम डियर आपी, वालेकुम अस्सलाम। विकास कह रहे हैं गुड आफ्टरनून रबिया, गुड आफ्टरनून। इसके अलावा मोहम्मद याकूब का मैसेज है, उन्होंने कहा गुड शो, थैंक यू। सैयद जुनेद शाह नहीं है, सैयद सलाउद्दीन है, उन्होंने कहा कि अच्छा चले, बहुत शुक्रिया आपके मशवरे का। ये कौन है, दरवेश साहब, और उर्दू फॉन्ट में आपका नाम लिखा हुआ है, आपने कहा कि रबिया जी कैसे आप, बिल्कुल ठीक हूं अल्हम्दुलिल्लाह, शो बहुत अच्छा है, और दाबी से एक डिश पूछनी है, भैंस के पाए, कैसे
मोहम्मद साकिब खान कह रहे हैं फर्स्ट टाइम आपका प्रोग्राम सुन रहा हूँ, लेकिन आप तो कमेंट देखने पे कर रहे हैं तो इसका मतलब है देख रहे हैं। सनी चिन्यूट कह रहे हैं वेलकम टू द शो, वेलकम आपको भी कहते हैं। अब काफी सारे 366 पर जमा हो गए मैसेजेस, लेकिन पहले इनको भैंस के पाए बता देती हूँ। और आप थोड़ा सा सोच रही होंगी भैंस के पाए सुन के जरा सा, जब हम गोश्त ले रहे होते तो हम कहते हैं गाय का गोश्त लिया जाए वो ज्यादा अच्छा होता है बच्चे का या गाय का गोश्त, ठीक है ना। भैंस का गोश्त लेते हैं इसलिए कि उसमें स्मेल आती है और पकने के बाद वो काला हो जाता है, लेकिन पाए का जब इंतखाब किया जाता है तो हम कहते हैं भैंस के पाए ज्यादा अच्छे होते हैं। तो आपको तरीकेकार बताती हूँ आपने क्या करना है। पहले तो उसको बहुत अच्छे से धोइएगा, साफ कीजिएगा, ठीक है। बहुत अच्छे से धो के साफ करने के बाद फिर आपने क्या करना है, उसको आपने इतना पानी डालेगा कि उसका गाढ़ा सा ग्रेवी जो है ना शोरबा गाढ़ा सा हो जाए। अब आप दूसरी साइड पे आप लीजिएगा एक कप कितना ऑयल, ये एक पाए कप दर एक कप ऑयल लीजिएगा, सिर्फ एक प्याज लीजिएगा। ज्यादा प्याज डालेंगे तो उसका टेस्ट भी खराब होगा और कलर भी, और उसमें वो लेस नहीं रहेगी। एक प्याज लीजिएगा, प्याज को आपने ब्राउन कर लेना। प्याज ब्राउन होगी अब एक प्याले के अंदर आपने आधा कप पानी डालना है, उसके अंदर दो चाय के चम्मच भर के आपने लाल मिर्च पाउडर के, दो चाय के चम्मच पिसा हुआ धनिया, एक चाय का चम्मच हल्दी, दो खाने के चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसके बाद आपने गरम मसाला लेना है, गरम मसाले में से काला जीरा ले लीजिएगा एक चाय का चम्मच भर के, काली मिर्च ले लीजिएगा एक चाय का चम्मच भर के, और छोटी वाली जो इलायची है वो ले लीजिएगा 6 अदद, ठीक है, छोटी वाली चाहिए। एक टुकड़ा आपने लेना है जायफल का और एक टुकड़ा आपने लेना है जावित्री का, जायफल और जावित्री 2 अदद तेज पत्ते। बस मसाला भून के पाए डाल दीजिएगा, यखनी डाल दीजिएगा और आधा घंटा पकने दीजिएगा, तो इस तरह पाए का सालन जो है तैयार हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है जनाब, पाए का सालन तैयार हो गया है। हमने रुबीना को भी रेसिपी बता दी है, सुमैया को भी बता दिया है। शाहीना बिलाल है, उन्होंने कहा हेलो आप ही हेलो, और आपने कहा है कि कैसी हैं आप, बिल्कुल ठीक है। मुझे आलू का पराठा बनाने की रेसिपी बता दें, तरीकेकार क्या है, टूट रहा होगा या उसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स बनाएं, कुछ लोग धनिया भी डालते हैं उसमें। रिदा नहीं, मैं भी डालती हूँ, हरा धनिया डालती हूँ अगर अनारदाना है। में तो बहुत ही मजा आ जाता है धनिया का। वैसे मैं सबसे ही कहती हूँ कि जब भी आप खाना बनाए हरा धनिया का जरूर इस्तेमाल करें, इसलिए कि हम लोग सूखा हुआ धनिया, रिदा सूखा हुआ भी डाल सकते हैं, हरा धनिया तो खैर। तो आपने हरा धनिया का लिखा था? मैंने धनिया कहा था सिर्फ, वो तो गोल गोल होता है। वो भी हरा धनिया भी और सूखा धनिया भी डाले, लेकिन हरा धनिया बड़े फायदेमंद चीज है डेफिनेटली, इसलिए कि जब हमारे यहाँ खाना बनता है हम लोग जितने भी, अभी सस्ती भी हुई है ना धनिया की गड्डी, अम्मा कोई बहुत ज्यादा लेकर आ गई थी तो पता चल गया कि सस्ती हुई है। तो उसमें क्या होता है जब हम खाना बना रहे थे हम इतने सारे मिर्च मसाले सारी चीजें डालते जा रहे, हमें तो चटपटे खाने खाने की आदत है, तो जब हरा धनिया डालते हैं तो उसकी वो सारी तेजी को उसकी जो गर्माइश को ना वो हरा धनिया एब्जॉर्ब कर लेता है। तो हरा धनिया खाने में जरूर डालना चाहिए, बल्कि दम में डालना चाहिए, जब हम खाना तैयार तो दम में डाल दें। तो अम्मा का फेवरेट है ये इंग्रेडिएंट किसी भी रेसिपी में, जहाँ नहीं भी होता वहीं पर वहां पर भी होता है ये, और दो तीन चीजें और खीरा अम्मा का फेवरेट है। अच्छा। और अब्बू की चूड़े खीरा तो बाजार गए हैं खीरा नहीं लाए, तो कभी तंग करना होता ना अब्बू को भी, ओ मैं तो दुकान से आ गया मैं तो खीरा ही नहीं लाया तो ये है। चले अभी हम आपको आलू का पराठा बताते हैं। अच्छा, आलू का पराठा इस तरह से बनाएगी कि आपने आधा किलो आलू लीजिएगा, उसको आपने पानी डालकर आधी चाय का चम्मच नमक डाल के आपने इसको बॉइल करना है। जैसे ही वो उबलेंगे तो आपने चूल्हे से उतारना है, उसको निकालकर पानी से उसके 4 टुकड़े कर दीजिएगा, पानी में ना छोड़िए वो लेस छोड़ देते हैं टेस्ट भी खराब हो जाता है, ठीक है। फौरन उसको निकाल के उसके 4 टुकड़े कीजिएगा, फिर जब ठंडे हो गए तो बेशक उसकी स्किन उतार के उसको आपने मैश कर लेना। मैश करने के बाद आधा किलो आलू के अंदर आपने कुटी हुई मिर्चें डालनी है 2 चाय के चम्मच, और जीरा डालना है वो 1 चाय का चम्मच भर के। इसके साथ आपने क्या करना, आधी चाय का चम्मच हल्दी भी डाल दीजिएगा, ठीक है। हल्दी, जीरा, कुटी हुई मिर्चें, 1 चाय का चम्मच भर के आपने नमक का डाल देना है। अब आप क्या कीजिएगा, साबुत धनिया है 1 खाने का चम्मच, साबुत धनिया को कूट के वो आपने शामिल कर देना है। 1 अदद प्याज को बारीक चॉप करके डाल दीजिएगा, 3 से 4 हरी मिर्चें आपने डाल देनी है, थोड़ा सा पुदीना, थोड़ा सा हरा धनिया वो भी आपने चॉप करके डालना है। सारी चीजें डाल के अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लीजिएगा। मिक्स करने के बाद अगर आप थोड़ा सा खटास चाह रहे हैं या फिर इमली का रस 1 टेबलस्पून डाल देगा या नींबू का रस 2 खाने की चम्मच डाल देगा, ये पूरा इसका मसाला जो है तैयार हो जाएगा। अब आपने व्हाइट आटे के बनाएगा, चक्की के आटे के पराठे टूट जाते हैं, ठीक है। व्हाइट आटे के 2 पेड़े बनाएगा, उसको हल्का सा बेलिएगा, अंदर इसकी खूब सारी फिलिंग कीजिएगा, और फिलिंग करने के बाद पहले चारों तरफ से आपने किनारों को बंद करना है, फिर उसके बाद आपने ऊपर से हल्के हाथ से बेलन से बेल लीजिएगा, तवे पे डालिएगा और साइडों पे से आपने ऑयल या घी डाल दीजिएगा, रहने दीजिएगा जब तक कि उसमें कलर ना आए।
जब आपको लगे कि एक साइड से अच्छी तरह से सुर्ख हो गया, कलर आ गया, फिर आपने आराम से उसको टर्न करना और दूसरी साइड से भी सुर्ख कीजिएगा। आलू के पराठे जो तैयार हो जाएंगे। बिल्कुल ठीक है जनाब, इसके साथ ही प्रोग्राम में एक अदद ब्रेक शामिल करने का वक्त हो गया है। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो आप लोगों की कॉल शामिल करेंगे। रिता याद दिलाना चाहिए था ना, मैंने 12:15 बजे में भी कहा था, सॉरी बिल्कुल भूल गई थी। 12:30 बजे के बाद बिल्कुल आप लोगों की कॉल शामिल करेंगे। काफी सारे कॉमेंट्स हर जगह मौजूद है, जहाँ जहाँ आप लोग जिस तरीके से पार्टिसिपेट कर सकते हैं, हर जगह आप लोगों के कॉमेंट्स क्वेश्चन है बिल्कुल शामिल करेंगे और कोशिश करेंगे जितने सवाल आ चुके हैं उनको 12 बजे तक, एक बजे तक कवर करने की कोशिश करें, वरना शायद कल के प्रोग्राम में कुछ मैसेज शिफ्ट हो जाएं। जितना जल्दी मैसेज करेंगे उतना जल्दी वो शामिल हो सकेंगे। स्टे ट्यून्ड टू एफएम पाकिस्तान बिकॉज़ वी आर कमिंग बैक आफ्टर ब्रेक। ऑन द वे फॉर कमर्शियल ब्रेक, स्टे ट्यून्ड। बिरयानी बनाना बहुत ही आसान, 45 इजी स्टेप्स। कोरिएंडर, टर्मरिक पाउडर, पपाया लीफ, थोड़ी सी दिमाग की दही और 4 घंटे में बिरयानी तैयार। 4 घंटे? तब तक तो भूख ही उड़ जाएगी। तो फिर खाने का क्या करूं? डोंट कुक, फूड पैंडा करो। अब खाने पकाने की फिक्र से हो जाओ आजाद, इट्स इजी। किचन को ताला लगाओ, फूड पैंडा ऐप डाउनलोड करके दुनिया जहां का मेन्यू ब्राउज करो, डील चूज करो और डिलीवरी एड्रेस डालकर एक क्लिक से फूड पैंडा करो। तो क्या करो? फूड पैंडा करो, डोंट कुक, फूड पैंडा करो। जानू क्या हुआ? तानिया, वो आज मैंने फ्रेंड्स को डिनर पे बुलाया था, जाकिर, साकिब, जारा, तारा, सारा, सलमान सब आ रहे हैं, अम्मी भी आ रही हैं और अब्बू भी, मैं बताना ही भूल गया, और चाचा जी। Hello! तो खाने का क्या करें? डोंट कुक, फूड पैंडा करो। अब खाने पकाने की फिक्र से हो जाओ आजाद, जी किचन को ताला लगाओ, फूड पैंडा ऐप डाउनलोड करके दुनिया जहां का मेन्यू ब्राउज करो, डील चूज करो और डिलीवरी एड्रेस डालकर एक क्लिक से फूड पैंडा करो। मीठे में क्या करूं? फूड पैंडा करो, डोंट कुक, फूड पैंडा करो। Essentially unmistakable, progressive and impossible to categorize. It is spontaneous. Whether in town or off the beaten track, in everyday life or off the clock. Exceeding expectations. Behold, the impressive new BRV. Essentially unmistakable, progressive, and impossible to categorize. It is spontaneous. Whether in town or off the beaten track, in everyday life or off the clock. Exceeding expectations. Behold, the impressive new BRV. सेकेंड इंटरनेशनल कंज्यूमर प्रोडक्ट फेयर 2019 जनूबी एशिया की सबसे बड़ी अशियाई सारिफ की नुमाइश 22 से 24 नवंबर तक कराची एक्सपो सेंटर में, जहां 350 से ज्यादा इंटरनेशनल कंपनीज, चाइना, ईरान और यूरोप जैसे 17 मुमालिक के 500 से ज्यादा ब्रांड्स की जबरदस्त मसनुआत अपनी सेहत, फिटनेस, घरेलू मसनुआत से लेकर खिलौने, बच्चों की मसनुआत, ज्वेलरी, फैशन, दफ्तरी सामान, फर्नीचर, फूड, बैग्स और बहुत कुछ पेश करेंगे। मजीद तफसीलात के लिए अभी राब्ता करें 03005-68718। डेट
control of the beats to your future. Jazz 25, celebrating 25 years of bringing the future to you. Duniya ko bata do. Chocolate latte ki jagah blueberry latte milega. Ye laptop is size mein hai. Life mein ho sab kuch apni marzi ka. Mushkil hai. Lekin Jazz make your own bundle se mile full control. To abhi star 303 hash milao. Duniya ko bata do. JS Gold Finance. 100 मिनट शुरू. जूनियर को बुलाएं प्लीज. वैल्यूएशन डन. डॉक्यूमेंटेशन डन. अप्रूवल के लिए हेड ऑफिस भेज दिया. सर आपके पैसे. JS Gold Finance. बस 100 मिनट में गोल्ड की कीमत लगे और पैसे आपके हाथ में. JS Bank. क्योंकि बढ़ना है आगे. आपको देख के सारी थकान दूर हो गई. मेरा बच्चा. अच्छा किया तुम इसे ले आए. इसके ऊपर रहता तो ये कभी भी ना आता. नहीं ऐसी कोई बात नहीं. सो मच. कैसे मिस ना करता माँ जी. और काम कैसा चल रहा है? आपके दुआओं से सब कुछ अच्छा जा रहा है. इधर आओ अली. दादो भी पढ़ रहे हैं ना. तुम लोग फ्रेश हो जाओ फिर सब साथ मिलके बैठ के चाय पियेंगे. ठीक है बहु. इनकी किसी बात का बुरा ना मनाना. अम्मी बड़ों की बातों का बुरा नहीं मनाया जाता. इतने अरसे बाद बच्चे घर आए. ऐसा करता है कोई अपनों के साथ? चाय भी लाई. जैसी चाय तुम बनाती हो और कोई ऐसी चाय नहीं बना सकता. आज चाय बहू ने बनाई. इतना अरसा आपके साथ रहकर भी बराए हाथ की चाय का फर्क नहीं पहचान सके. जब इसमें फर्क नहीं था आपके प्यार में क्यों? वेलकम बैक. वापस आ गया प्रोग्राम कुकिंग स्पेशल. मैं रबिया राजपूत और मेरे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज में कुकिंग एक्सपर्ट दाफ्ताब. आप लोगों के मैसेजेस और कॉल्स हमारे साथ मुझे याद है
देखा ब्रेक से वापस आए मुझे याद है कि आप लोगों की कॉल शामिल करनी है. लेट्स सी हु डू वी हैव एज अ कॉलर द फर्स्ट कॉलर ऑफ द शो. अस्सलाम वालेकुम. हेलो अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. रबिया की क्या हाल है? बेहतरीन हाल है. कौन बात कर रहे हैं? गजल बात कर रहा हूँ. कहाँ घूमे आप? कल से नजर ही नहीं आ रही भाई. आपकी आवाज सुनिए. कहाँ गए थे आप? अभी देखें आप यूट्यूब फेसबुक हर जगह आ रहे हैं हम. कल तो आप नहीं थे ना डॉक्टर के पास? आप बस ठीक है. मैं कल नहीं थी जी. जी मैं कल नहीं थी जी. रिदा भी कैसी है? बिल्कुल ठीक अल्लाह का शुक्र है. रिदा क्या लाहौर घूम के आ गई? बड़ा एंजॉय किया. बहुत मजा आया. कैसा था मौसम लाहौर का? कराची की तरह से. लोग बड़े जिंदा दिल हैं. आई होप कि सलमा सलमा शायद हमें मैसेज करती हैं या एक एक हमारी लिसनर हैं जो लाहौर के करीब से कहीं से हमें मैसेज करती हैं. बड़ा अच्छा लगेगा लाहौर वालों को ये बात सुनकर कि भाई वो बता रही हैं कि यहाँ पे डेफिनेटली रिदा इवेंट्स देखती हैं, यहाँ के लोगों को भी देखती हैं. लेकिन शहर शहर का मिजाज मुख्तलिफ होता है. लोग जो है काफ़ी इंजॉय करते हैं. एक्चुअली ना वहाँ पर इतनी ज़्यादा एक्टिविटीज़ या बहुत ज़्यादा पब्लिक प्लेसेस हैं भी नहीं. हाँ, नहीं है तो है काफ़ी जगह. इतनी ज़्यादा नहीं है जितनी कराची में है ना. लेकिन वो उनको ये होता है हालांकि हम हर साल जाते हैं इस्लामाबाद में, उससे भी कम है. कम है इस्लामाबाद में तो इतना क्राउड होता है. इतनी मोहब्बत करते हैं और इतने गिफ्ट्स भी देते हैं. ये भी है कि मतलब लेके भी आते इतनी दूर से. बड़ा अच्छा लगता है. तो खैर सबसे ज्यादा जो अच्छा लगता है कि उनों की मोहब्बत होती है. कितने प्यार से मिलते हैं. वाकई नॉर्मल अच्छा खूब इंजॉय कर रहे होते हैं. वो नाचना गाना अल्लाह बुल्ला करना. तो चलो ठीक है आपको फ्राई फिश की रेसिपी बताते हैं. अच्छा फ्राई फिश का आप नोट कर लीजिएगा. इसके लिए क्या है कि आपने मछली लेनी है 1 किलो. उसको पहले आपने क्या करना है या नमक या फिर आटा सिंपल लगाकर आप उसको आधा घंटा छोड़िएगा. फिर अच्छी तरह से हाथ से मसल के उसको धो लीजिएगा. उससे उसकी स्मेल खत्म हो जाएगी और साफ एकदम से हो जाएगी. ठीक है आटा ज्यादा बेहतर है. ठीक है उसके बाद आपने क्या करना है 1 किलो मछली के अंदर आपने लेना है कुटी हुई मिर्चें ले लीजिएगा 2 चाय के चम्मच. अजवाइन कुटी हुई ले लीजिएगा 1 चाय का चम्मच. आधी चाय का चम्मच आपने हल्दी ले लेनी है. ठीक है इसके बाद आपने नींबू का रस या फिर आप इमली का रस ले लीजिएगा 4 खाने के चम्मच. जीरा मोटा मोटा कूट लीजिएगा 1 खाने का चम्मच. साबुत धनिया भी कूट लीजिएगा 1 खाने का चम्मच. और मेथी दाना ले लीजिएगा 1 चाय का चम्मच. उसको भी आपने कूट लेना. कुटी मिर्च अजवाइन जीरा मेथी दाना साबुत धनिया नमक अदरक लहसुन और इसके साथ आपने थोड़ा सा इमली का रस या नींबू का रस ये तमाम चीजें लगाकर आप इसमें छोड़ देनी है 1-1.5 घंटे के लिए. जिस टाइम पे आपने फ्राई करना वो आधा कप बेसन लीजिएगा. उसके बाद पूरा बेसन छड़क के हाथ से अच्छी तरह मिक्स कर लिया. उसके बाद ऑयल गर्म कीजिएगा. ऑयल गर्म करके आपने इसको डीप फ्राई कर लेना है. तो जबरदस्त मछली जो है तैयार हो जाएगी. अच्छा ठीक है. अच्छा 111111100 पर आप कॉल कर सकते हैं. मैं कॉल आप लोगों की बिल्कुल अटेंड करने वाली हूँ. अगर आप कॉल कर चुके हो मैंने अटेंड नहीं की थी तो आप करूंगी. रेहान का मैसेज है. उन्होंने कहा अस्सलाम वालेकुम गुड इवनिंग. ओके वालेकुम अस्सलाम. कैसे हैं आप दोनों? हम दोनों बिल्कुल ठीक है. जो मुबारक आपको बहुत मुबारक हो. और आपने कहा है कि प्लीज मिक्स सब्जी मटर गाजर मेथी आलू ये सब मिक्स करके सब्जी की रेसिपी बता दें. अच्छा चलिए बिल्कुल नोट कर लीजिएगा. आपने सारी सब्जियों को मिक्स काट लेना है. ठीक है उसके बाद आपने क्या करना है तकरीबन आजकल तो खैर टमाटर इतने आज भी मेरे ख्याल में 300 रुपए किलो मिले हैं टमाटर. टमाटर तो खैर बड़े महंगे तो ज़ाहिर डालने तो पड़ेंगे टमाटर के बगैर. दही डालने? दही से वो सब्जी में वो टेस्ट नहीं आता मज़ा नहीं आता. लेकिन ये कि आपने क्या करना है जैसे सारी सब्जियों को बारीक काट लिया. काटने के बाद फिर आप क्या कीजिएगा उसको आपने हल्का सा ऑयल के अंदर जैसे हम ऑयल गर्म करते हैं ऑयल गर्म कर हल्का सा उसको पहले ऑयल में फ्राई कर लीजिएगा सारी सब्जियों को तेज़ आग पर. उसका पानी खुश करिएगा. दोबारा आपने दूसरे पैन के अंदर आपने ऑयल डालना है. उसके अंदर आपने क्या करना है लहसुन डालेगा 1 खाने का चम्मच चॉप करके. जरा उसका इस्तेमाल ज्यादा कर लीजिएगा ऑयल का. लहसुन 1 खाने का चम्मच चॉप करके डालिएगा. जैसे उसमें खुशबू आएगी तो 2 टमाटर डाल दीजिएगा. इसके बाद 4 से 6 हरी मिर्चें डाल दीजिएगा. 4 से 6 आपने गोल वाली मिर्चें डाल दीजिएगा. 1 चाय का चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डाल दीजिएगा. और 1 चाय का चम्मच हल्दी 1 चाय का चम्मच नमक ये डाल के थोड़ा सा मसाले को आपने भून लिया. मसाला भून गया अब जो सब्जियां जो आपने थोड़ी सी फ्राई करके रखी है सब्जियां डाल के इसको ढक दीजिएगा.
हल्की आग पर रख दीजिएगा, पानी इसमें बिल्कुल भी डालिएगा, आधा घंटा ढका रहने दीजिएगा। आखिर में क्या कीजिएगा, 2 से 3 खाने के चम्मच दही को फेंट के ऊपर से दही डाल दीजिएगा, दही डाल के बस चूल्हा बंद कर दीजिएगा, तो जबरदस्त किस्म की मिक्स सब्जी जो है तैयार हो जाएगी। बिल्कुल ठीक है, मिक्स सब्जी तैयार हो गई है। हमें मलिक शराफत का मैसेज है, उन्होंने कहा अस्सलाम वालेकुम, माशाल्लाह नाइस प्रोग्राम, थैंक यू वेरी मच, वालेकुम अस्सलाम। इसके अलावा सब अमीमन कह रही है अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू बोथ, वी आर गुड अल्हम्दुलिल्लाह, और आपने कहा जुम्मा मुबारक, आपको बहुत मुबारक हो। हॉट चॉकलेट कॉफी बता दें। हॉट चॉकलेट कॉफी चलें जी, आप नोट कर लीजिएगा। उसके लिए क्या है कि आपने क्या करना है, आप ले लीजिएगा 1 खाने का चम्मच आपने कॉफी का, 1 खाने का चम्मच आपने कोको पाउडर, ठीक है, 1 खाने का चम्मच कॉफी, 1 खाने का चम्मच कोको पाउडर। इसके अंदर आपने जितनी भी चीनी डालनी है हसब जरूरत, आपने इसमें चीनी शामिल कर लेनी है जितनी भी आपको चीनी चाहिए, ठीक है। तकरीबन आपने दूध इसमें ले लीजिएगा, 2 कप मग के जितना दूध ले लीजिएगा, 1/2 लीटर ले लीजिएगा बल्कि नाप के। आपने क्या करना है, चूल्हे के ऊपर आपने रख देना है दूध, उसके अंदर आपने कोको पाउडर डाल देना है, हल्की आग पे उसको रख दीजिएगा। अब आपने कॉफी को एक मग में डालना है, उसके अंदर आपने चीनी डालनी है और 1 टेबल स्पून के इतना गर्म पानी डालेगा, उसको अच्छी तरह से आपने फेंट लेना है, खूब अच्छी तरह से फेंट। जब आपको लगे बिल्कुल फ्लफी सी होगी, थोड़ा सा क्रीम सा गोल्डन सा कलर आ गया, अब आपने क्या करना है, इसके अंदर 2 टेबल स्पून के जितने आपने डाल देना है इसके अंदर क्रीम के, और इसको 2 मग के अंदर आपने डिवाइड कर लेना है। अब जो दूध को और चॉकलेट को आपने कोको पाउडर को पकने के लिए रखा, गरम गरम आपने हाइट से ऊपर से दूध डालना है और इसको मिक्स कीजिएगा, बहुत ही मजेदार किस्म की चॉकलेट कॉफी जो है तैयार हो जाएगी। बिल्कुल ठीक है जनाब। अफ अरशान, अरशान का मैसेज है, उन्होंने कहा अस्सलाम वालेकुम, निहारी की तरकीब बता दें, बता देते हैं। इसके अलावा गुलशन खान का मैसेज आ गया है, उन्होंने कहा अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं दोनों, जो मुबारक, आपको बहुत मुबारक हो, वालेकुम अस्सलाम। और रिदा, टमाटर घर में उगाने की रेसिपी बताएं, 400 रुपए किलो के हैं टमाटर, प्लीज, थैंक यू एंड होशाया अल्लाह हाफिज। जब तक आप उसके पौधे लगाएंगी तब तक टमाटर सस्ते हो जाएंगे। ईरान से आ रहे हैं, एक तो कंटेनर एक मतलब आ चुकी है, लेकिन मतलब कोई फायदा नहीं, वो भी 400 रुपए किलो है, आने के बावजूद 400 रुपए किलो, नहीं आई थिंक 380 थे और आने के बाद 300 हो गए, पता नहीं। वैसे मैंने जब आज का तो मैं 300 बता रही हूँ, लेकिन जब कल मैंने पूछा था तो कहने के कि वो जो ईरान से है वो भी 400 रुपए किलो है, तो मैंने कहा अच्छा इससे बेहतर है कि यहीं के हम ले लेते हैं, हमें क्या। एक्चुअली ईरान से आने के बाद 300 ही है वो। अच्छा। जो लोग यू नो जिनको नहीं पता है और वो कमा सकते हैं वो कहते हैं वो थोड़ा सा मार्जिन है। अच्छा 300 के तो मिल रहे हैं, मतलब सस्ते तो मिल रहे हैं, इनसे तो हम 380 पकड़ रहे हैं, तो वो वाली है। तो बस अब आप नोट कर लीजिएगा क्या टमाटर उगाने की, बहुत आसान तरीका है, कोई मुश्किल नहीं है। आपने एक गमला लेना है, ठीक है, उसके अंदर वो जो भुरभुरी मट्टी होती है जिसको बालू मट्टी कहा जाता है, वो मट्टी और उसमें खाद आपने मिक्स करनी है, अच्छी तरह मिक्स कर लीजिएगा गमले के अंदर, वो डाल के पानी डाल के आपने छोड़ देना है, 2 दिन तक रहने दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद जो टमाटर आपके घर में आ रहे हैं उसको जब टमाटर धोते हैं उसके जो बीज निकलते हैं वही पानी आपने उसमें डाल देना है, 4-5 दिन के बाद देखिए, बल्कि 1 हफ्ते के अंदर वो पौधे निकल आएंगे। जो धो रहे हैं उसका पानी, उसके अंदर बीज होते हैं, टमाटर के बीज होते हैं उसी के अंदर, पानी के अंदर अक्सर जब सब्जी धोते हैं पालक धोए तो उसके बीज होते हैं, आप अक्सर नोट कीजिएगा जब आप पानी में फेंक रहे होते हैं तो उसके अंदर पौधे निकल आते हैं, वो वाले बीज नहीं जो टमाटर के अंदर है, टमाटर के अंदर ही होते हैं बीज, जब हम टमाटर को काटते हैं धोते हैं कुछ तो उसके अंदर बीज पानी के अंदर रह जाते हैं, तो मैं क्या करती हूँ वही पानी टमाटर के बीजों वाला डाल देती हूँ तो उसमें निकल आते हैं, लेकिन इस दफा मैंने नहीं लगाए वरना मैं लगा लेती थी। तो ये है कि थोड़े दिनों के बाद या फिर बीज निकाल लें, बीज निकाल के आपने उसी गमले में डाल दीजिएगा, 1 हफ्ते के बाद पौधे निकलेंगे, जब पौधे निकलेंगे तो उसको आपने अलग 3-4 गमलों में आपने शिफ्ट करना है, उसी में ना रहने दीजिएगा, उसकी एक एक निकाले और अलग अलग गमलों में लगा दीजिएगा, तो कुछ दिन आप उसकी परवरिश कीजिएगा, उसकी ख्याल कीजिएगा बड़ी मोहब्बत और प्यार से, इसलिए आपको पता है वैसे इतने महंगे हैं, तो देखिएगा कि 3 से 4 महीने में वो टमाटर देना शुरू कर देंगे, लेकिन उस वक्त 3 से 4 महीने में देना शुरू कर देंगे। हाँ जाहिर है बड़े हो जाते हैं पौधे, हो जाते हैं फिर टमाटर लगना शुरू हो जाते हैं, लेकिन ये आपने जो काम करना है आपने पहले से 2-3 महीने पहले आप ये करेंगे ताकि सीजन में टमाटर उसमें उग जाए। जी लेकिन पता तो नहीं होगा ना लोगों को, आवाम को तो नहीं पता होगा कि किस वक्त कमी और किल्लत होने वाली है। हमेशा लास्ट ईयर भी मुझे था कि लास्ट ईयर भी सॉरी 200 रुपए थे, इससे ज्यादा नहीं थे लास्ट ईयर। हाँ। तो लेकिन इस दफा तो कुछ ज्यादा ही बढ़ गए, तो ये भी नवंबर दिसंबर का ही होता है इसीलिए बढ़ते हैं। चले बिल्कुल ठीक है, कुछ और मैसेजेस भी शामिल करेंगे और आप लोगों के कॉल्स भी, लेकिन उससे पहले प्रोग्राम में शामिल करें कदर ब्रेक, ब्रेक से वापस आएंगे प्रोग्राम को कंटिन्यू करेंगे। स्टे ट्यून्ड टू एफएम 100 पाकिस्तान। On the way for commercial break. Stay tuned. मुझे आप जैज मेक योर ओन बंडल लगा लें और अपना बंडल खुद कंट्रोल करें, दुनिया को बता दो।
मेरा बंडल तो मेरा कंट्रोल क्यों नहीं? अब जैज मेक योर ओन बंडल से चले मिनट्स एसएमएस एमबीस पे मेरा कंट्रोल दुनिया को बता दो. जब घर पर हो नाना तो नौ बहाना नाना स्मार्टी के एक्स्ट्रा कंफर्ट के साथ बेबी रहे सारा दिन एक्टिव और विटामिन ई जेल रखे बेबी की स्किन को मॉइस्चराइज्ड वो भी अफोर्डेबल प्राइस में. अब गीलापन हो नाना ना जब घर पर हो नाना तो नौ बहाना. जब आँख मेरी खुलती है सुबह तभी होती है हो जाए सुबह जब शरारतें शुरू तब नाना स्मार्टी के एक्स्ट्रा कंफर्ट के साथ बेबी रहे सारा दिन एक्टिव और विटामिन ई जेल रखे बेबी की स्किन को मॉइस्चराइज्ड वो भी अफोर्डेबल प्राइस में तो फिर क्यों ना ये शरारतें बढ़ती ही जाएं. अब गीलापन हो नाना ना जब घर पर हो नाना तो नौ बहाना. जब आँख मेरी खुलती है सुबह तभी होती है हो जाए सुबह जब शरारतें शुरू तब ना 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 ना
मैं वो करूं बस ना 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 नाना स्मार्टी के एक्स्ट्रा कंफर्ट के साथ बेबी रहे सारा दिन एक्टिव और वाइटामिन ई जेल रखे. Alright, now welcome back. वापस आ गए प्रोग्राम कुकिंग स्पेशल. मैं रबिया राजपूत, मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है कुकिंग एक्सपर्ट दाफ्ताब. आप लोगों के मैसेजेस और कॉल भी हमारे साथ, काफी सारी कॉल आ रही है. लेट्स सी हु डू वी हैव राइट नाउ. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. रेडियो बंद कर दीजिए ताकि आप हमसे बराह रास्त बात कर सकें. आप लोगों का प्रोग्राम बहुत अच्छा है. थैंक यू वेरी मच. रेडियो बंद कर दीजिए. क्या बोल रही हैं? समझ नहीं आ रहा. रेडियो बंद कर दिया. अस्सलाम वालेकुम. कौन बात कर रहे हैं? कहाँ से? फरमाइए क्या कहना चाहते हैं. रेडियो बंद है बैकग्राउंड में. जी रेडियो बंद है. जी फरमाइए. आप लग नहीं रहा. खैर बताइए क्या पूछना चाह रहे हैं. अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक है. क्या पूछना चाहते हैं? पंजाबी यखनी पुलाव बता दो. यखनी पुलाव चले बिल्कुल ठीक है. बताते हैं अभी आपको. एक और कॉलर को शामिल कर लेते हैं. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम फराबेद, कैसे हैं आप? लेट अटेंड की सॉरी. मुझे उम्मीद थी कि आप कॉल करी होंगी. अस्सलाम वालेकुम रिदा, कैसी हैं? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक बिल्कुल मजे में. और मेरा शहर घूम के आई आप? बड़ा मजा. मैं भी बहुत ही हूँ. अच्छा, हम लोग बड़ी तारीफें कर रहे थे, बल्कि मैं बहुत ज्यादा तारीफ कर रही थी. अच्छा रिदा, सॉरी यार, मुझे ना वो थोड़ी सी रेसिपी मिस हुई है. जब आप चिकन मलाई बोटी बता रही थी ना, मैंने लास्ट में रेटी ऑन किया, तो इसकी रेसिपी रिपीट कर दे और एक हड्डी गुड्डी का ना सालन की रेसिपी बताएं. चलो ठीक है. बहुत शुक्रिया. थैंक यू वेरी मच. पहले हड्डी गुड्डी बता देते हैं या मलाई बोटी बता देते हैं. हड्डी गुड्डी और पाए सेम एक ही तरह के बनते हैं और टेस्ट भी तकरीबन एक जैसा ही उसका होता है. बहुत सारे लोग टमाटर भी डाल लेते हैं, लेकिन अभी बड़ा अच्छा मौका है, आप बगैर टमाटर की बड़ी अच्छी बना सकती हैं उसको. आपने क्या करना है, इनको अच्छी तरह से उबाल लीजिएगा. जब उबालते वक्त थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिएगा, उसमें एक गड्ढी लहसुन की डाल दीजिएगा, एक टुकड़ा अदरक का और एक चाय का चम्मच नमक डाल के उसको अच्छी तरह से आपने गला लेना. जब बहुत अच्छे से गल के जिस तरह से वो लेस छोड़ने लगती है, जिस तरह पाए सेम वैसे ही होता है. उसके बाद दूसरे पैन के अंदर एक सिर्फ प्याज है, प्याज को आपने ब्राउन करना है. प्याज ब्राउन हो गई, अब आपने क्या करना है, एक प्याले के अंदर आपने पानी लेना है आधा कप, उसके अंदर लाल मिर्च पाउडर डालनी है, हल्दी डालनी है, पिसा धनिया डालना है, और इसके बाद आपने इसमें काला वाला जीरा डालना है, अदरक लहसुन का पेस्ट. ठीक है, ये मसाला आपने क्या करना है, डाल दीजिएगा प्याज के अंदर और सिर्फ आपने वो हड्डियां गुड्डियां निकाल कर आपको अच्छी तरह से इसको भून लीजिएगा. जब बहुत अच्छे से भून जाएगा, अब वो यखनी बची हुई जो गाढ़ी यखनी डाल दीजिएगा. यखनी डाल के आधा घंटा इसको हल्की आग पे पकने दीजिएगा. ठीक है, आधे घंटे के बाद आपने चूल्हा बंद करना है. आपने एक टुकड़ा जायफल का लेना है, जावित्री लेनी है, इसके बाद इलायची ले लीजिएगा चार बार, इसको आपने कूटना है, कूट के वो आपने इसमें डाल देना है. बहुत मजेदार सालन जो तैयार हो जाएगा, बिल्कुल आपको ऐसा लगेगा कि पाए का टेस्ट आ रहा है इसमें.
और सेकंड कौन सी थी? मलाई बोटी कह रही थी, रिपीट कर। मलाई बोटी, मलाई बोटी का आप नोट कर लीजिएगा। उसके अंदर हमने बड़ा सिंपल बताया था, आपने लेना है चिकन, चिकन के अंदर क्रीम, दही, कुटी हुई मिर्चें, हरी मिर्चें और काली मिर्च, और इसके साथ पपीते का पेस्ट, साथ में आपने इसके अंदर डाल देना है दही। ठीक है, बता देती हूँ। आपने चिकन लेना है, उसके अंदर आपने क्या करना है, क्रीम आधा कप, आधा कप आप दही ले लीजिएगा, ठीक है, एक किलो के अंदर। उसके बाद आपने इसमें पिसा गरम मसाला डाल दीजिएगा एक चाय का चम्मच, काली मिर्च कुटी हुई डाल दीजिएगा, और हरी मिर्चों का चार खाने के चम्मच पेस्ट डाल दीजिएगा, थोड़ा सा नींबू का रस डाल दीजिएगा, अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिएगा, और नमक डाल दीजिएगा, तमाम चीजें, और पपीते का पेस्ट ये लगा कर रख दीजिएगा। उसके बाद आप कोयलों पर इसको बारबेक्यू करें या फिर आप इसको मतलब फ्राई पैन में बनाएं, वो आपकी मर्जी है। तो इस तरह से मसाला जो है लगाकर आधा घंटा इसको छोड़ दीजिए। ठीक है, इसके अलावा अब्दुल मजीद ने हमसे पूछा था यखनी पुलाव, यखनी पुलाव का नोट कीजिए। यखनी पुलाव के लिए क्या है कि आपने गोश्त ले लेना है, कोशिश कीजिएगा कि जो भी बकरे का ले रहे हैं गाय का, थोड़ा सा चर्बी वाला गोश्त लीजिएगा। उसके अंदर पानी डालेगा, साबुत अदरक डालेगा, साबुत लहसुन डालेगा, मोटा मोटा काट के अदरक को लहसुन बेशक साबुत धो के डाल दीजिएगा। एक प्याज ले लीजिएगा, साबुत धनिया एक खाने का चम्मच, सौंफ एक खाने का चम्मच, नमक एक चाय का चम्मच, ये सारी चीजें डाल के आपने गोश्त को चढ़ा देना, हल्की आग पे रख दीजिए। जब देखिएगा गोश्त बहुत अच्छे गल गया, यखनी बड़ी अच्छी से तैयार होगी। अब दोनों को छान के अलग कर लेना। इसके बाद आप यहाँ कीजिएगा, आप ले लीजिएगा एक प्याज ले लीजिएगा, और चावल आपने एक किलो लेना है, ठीक है, एक प्याज ले लीजिएगा, प्याज को ब्राउन कीजिएगा। प्याज ब्राउन होगी तो तकरीबन आपने 50 ग्राम की जितनी हरी मिर्चें या बारीक काट ले या चॉप करके हरी मिर्चें, एक खाने का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, और मिक्स गरम मसाला जिसमें काली मिर्च, जीरा, छोटी इलायची, साथ में आपने लौंग, तेज पत्ता, ये गरम मसाला मिक्स डालिएगा, अदरक लहसुन गरम मसाला गोश्त, इसके साथ आपने इसके अंदर डाल देना अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ा सा नमक। अच्छी तरह से इसको भून लीजिएगा हरी मिर्चों के साथ। गोश्त जब अच्छी तरह भून जाएगा, अब आपने क्या करना है, सिर्फ इसके अंदर पहले 2 ग्लास यखनी डालेगा, ज्यादा यखनी डालेगा, 2 ग्लास यखनी डाल के इसको 15 मिनट के लिए पकने दीजिएगा। उसके बाद जो आपके उस भीगे हुए चावल है, पहले चावल डालिएगा, ठीक है, राइस डालने के बाद अब आप देखिएगा कि इसमें जरूरत है मजीद पानी की, तो फिर आपने यखनी डालनी है और इसको तेज आग पर पकने, जब आपको देखिएगा पानी खुश्क हो गया, दम पे आने लगा, एक गड्डी पुदीने के डालेगा और 6 अदद बादियान के फूल को कूट के और सौंफ एक खाने का चम्मच वो ऊपर से डाल दीजिएगा और दम पे रख दीजिएगा, तो सबसे पुलाव जो है यखनी पुलाव तैयार हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है। और टमाटर एक ऐसी डिस्कशन है जिसमें कोई हिस्सा ना ले, ये मुमकिन ही नहीं है। शाहिद इस्लाम का मैसेज है, उन्होंने कहा, शाहिद इस्लाम है, उन्होंने कहा 280 रुपए किलो मिल रहे हैं हमारी तरफ। अच्छा, इसके अलावा इमरान उम्मी ने भी कहा है कि 260 रुपए मिल रहे हैं उनकी तरफ। देखा, हमारे 300 रुपए शायद डिफेंस का एरिया, 300 रुपए आज मिले। नहीं, आप जाके सही से पूछ गछ करें उनसे, ये जो ले रहे हैं ना पैसे ज्यादा, ये ठीक नहीं ले रहे हैं। बल्कि मुझे एक दो ने कहा भी हमारे यहाँ तो 400 रुपए, मैंने कहा नहीं, हमारे यहाँ 300 रुपए हो गए। वो भी कॉलर भी तो 400 ही बता रही थी ना, 400 नहीं है। अच्छा, इसके अलावा गुड आफ्टरनून क्या कहा है किसी ने, नाम तो काफी आपका मुश्किल है, बट थैंक यू वेरी मच, गुड आफ्टरनून टू यू टू। जैम इमरान कह रहे हैं मुल्तान से आप हमारे प्रोग्राम सुन रहे हैं, बहुत शुक्रिया। यूसुफ चिश्ती का मैसेज है, उन्होंने कहा सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम। अच्छा, थोड़ी देर पहले जब लाहौर का जिक्र हो रहा था तो सनी चिनियोट का मैसेज आया, उन्होंने कहा मैं भी लाहौर से हूँ। ठीक है, शाहिद इस्लाम कह रहे हैं घर का टमाटर यूज करता हूँ मैं तो, अरे वाह, जमीन पे होता है ना, जमीन पे तो माला माल चल रहे जमीन का घर हो ना तो बड़े आराम से उग जाते हैं इसमें, कोई ना पुदीना, हरी मिर्चे, टमाटर, हरा धनिया, इतने आराम से उगता है उसमें। हाँ। तो घर में अगर आपकी जमीन का घर है तो आप उसमें उगा लें, बड़ा जबरदस्त रहता है, ऑर्गेनिक आपको मिलेंगे सारी वेजिटेबल। अच्छा जनाब, इसके अलावा राहत तनवीर, उन्होंने कहा वेलकम, कैसे हैं आप रबिया, आपका शो बहुत अच्छा है, थैंक यू वेरी मच, आप लोगों की जो इनपुट होती है ना इससे 4 चांद लग जाते हैं। इब्राहिम कलारी कह रहे हैं कि वेरी नाइस प्रोग्राम, डीजे खान साहब हमारा प्रोग्राम सुन रहे हैं, बहुत शुक्रिया। इसके अलावा हमें फेसबुक पर अरूब का मैसेज था, प्रॉब्ली मैंने अरूबा कहा था। इसके अलावा उमेर असलम का मैसेज है, उन्होंने कहा जबरदस्त प्रोग्राम, थैंक यू वेरी मच। फेसबुक लाइव सेशन पे आप लोगों के कमेंट्स शामिल कर लिए हैं। हमें कॉल आ रही है, आर यू कॉलिंग मी, चले अभी कॉलर को भी शामिल कर लेते हैं प्रोग्राम में, वक्त थोड़ा सा कम रह गया। शौकत अली का मैसेज है, सखर से आप हमारा प्रोग्राम सुन रहे हैं, काफी सारे मैसेजेस शामिल हुए नहीं है इसलिए मैंने कहा यहाँ पर भी आप लोगों के मैसेज शामिल कर लें। सलमा कह रही है अस्सलाम वालेकुम सिस्टर, आप कैसी हैं, शो इज वेरी नाइस, बहुत शुक्रिया, वालेकुम सलाम, बिल्कुल ठीक है हम। मोहम्मद अकबर नियाजी कह रहे हैं वेलकम, शाह जमान से आप हमारा प्रोग्राम सुन रहे हैं, बहुत शुक्रिया। इनोसन आर पत्नी के काफी सारे मैसेजेस हैं, उन्होंने कहा कि अब सर्दी आ रही है तो हमने गाजर या लौकी का हलवा बनाना है, वो बता दें कैसे बनाएंगे। चलिए बिल्कुल बनाएं, तैयारी पकड़ लें कद्दूकश करने के लिए।
آپ نے کیا کرنا ہے, اسے 3 کلو کی جتنی گاجر لینی ہے, اس کو 2 کے یا لوکی سیم دونوں کی ایک. کتنا ٹائم لگے گا ردا اس کو بتانے میں؟ بس فٹافٹ بتا دیتے ہیں کیونکہ 30 سیکنڈ ہے آپ کے پاس. ہاں بتا دوں گی. ٹھیک ہے, لوکی گاجر کو اپنے کدوکش کرنا ہے, پتیلے میں ڈال دیجیے گا, ڈال کے چمچ چلاتی رہے گا جب تک اس کا پانی خشک نہ. 3 کلو گاجر, ٹھیک ہے, پانی خشک ہو جائے گا تو تقریباً 1 پاؤ کا جتنا 250 گرام جتنا گھی ڈالے گا, 3-4 الائچیاں کوٹ کے ڈال دے گا, اور اس کی اچھی طرح سے آپ نے بھنائی کرنی. جب دیکھیے گا بہت اچھے سے بھن گیا, آئل اوپر آنے لگا, اب آپ نے اس میں چینی شامل کرنی. تقریباً آپ نے اس میں 2 کپ کتنی چینی ڈال دینی ہے, اور مزید آپ نے اس کی بھنائی کرنی جب تک کہ چینی کا پانی خشک نہ ہو جائے. چینی کا پانی خشک ہو گیا, اب آپ نے کیا کرنا ہے, 1 کپ کتنا ڈرائی ملک ڈالے گا, مکس کیجیے گا, اوپر کھویا ڈالے گا, بادام پستے جو بھی ڈالنے وہ ڈالے گا, گاجر کا حلوا جو ہے تیار ہو جائے. آل رائٹ, اور کچھ میسیجز شامل نہیں ہو پائے وہ میں نوٹ ڈاؤن کر رہی ہوں, کہیں نہیں جا رہی, نوٹ ڈاؤن کروں گی. کل کا پروگرام ان شاء اللہ ان میسیجز سے شروع کریں گے جو کہ آج شامل نہیں ہو پائے. آپ نے رکھے گا بہت زیادہ خیال. تھینک یو ویری مچ فار پارٹیسپیشن اینڈ دا لو دیٹ یو ہیو سینڈ. ان شاء اللہ آپ سے کل کرتے ہیں ملاقات. ٹھیک ہے, ٹاٹا بائے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. کراچی, لاہور, اسلام آباد, حیدرآباد, رحیم یار خان, ملتان, احمد آباد, گجرات, جہلم, اکراس پاکستان. This is FM 101.